हाय गाइज, कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। तो हमारा इस चैनल आ गया माता ब्लॉगर। तो आप देख सकते हैं फाइनली हम आ चुके हैं अपने फील्ड पर, अपने ग्राउंड के अंदर। और आपको बताना चाहता हूँ, जाना ही होगा तो आर्मी में ही जाना होगा, नहीं तो वरना किसी में नहीं जाएंगे। क्यों ना गोलगप्पा बेचा जाए, कोई भी धंधा आजकल बुरा नहीं होता है। कोई भी धंधा कीजिए, कोई भी बुरा नहीं होता है। और हमारा फाइनली यही कहना रहेगा, यही डिसाइड बा कि भर्ती आवे जल्दी, हमारी युवा भर्ती हो। युवा भर्ती ना होई तो अपन रो रो के खून पसीना बहा कर तड़प कर रह जाता। तो युवा लोग से निवेदन बा कि अपना कोशिश जारी रखिए। भर्ती आपको होना ही होगा, और होना है तो आर्मी में होना है। यूपी का बोल रहा हूँ, फिल्म करता हूँ बहराइच जिले से। और यूपी का जो भी बंदा है, कोशिश करिए प्लीज, आप लोग से रिक्वेस्ट है, खून पसीना एक कर दीजिए। आर्मी में जाने के लिए जोश उत्पन्न, हर एक चीज उत्पन्न कीजिए आप वीडियो के माध्यम से। जो जोश उत्पन्न लाए युवा, क्या बताएं, जान ही रहे हैं भर्तियां नहीं आ रही है। आप युवा बहुत परेशान है, चुनाव हो जा रहा है, भर्तियां नहीं आ रही युवा के लिए। युवा क्या करेगा आप लोग बताइए, युवा क्या करेगा? आप नेता प्रेता लोगों से निवेदन बा कि युवा का भर्ती निकालिए। आप लोग युवा भर्ती हो। इलेक्शन में कोरोना महामारी ना चलता, हाँ बताओ लोग, आप ही लोग बताइए। और युवा का भर्ती निकालिए, युवा भर्ती हो। ग्राउंड में दौड़त दौड़त पैरवा एकदम थक चुकल बा, पैरवा एकदम चर नंबर करा था, का बताइए, एकदम दर्द करता पूरा शरीरिया। और युवा से निवेदन बा कि जितना भी युवा यूपी का जहाँ का हो, युवा जितना भी हो, अपना कोशिश जारी रखिए। होना है तो आर्मी में होना है, ये तो नहीं होना है खून पसीना एक कर दो। जो जज्बा उत्पन्न लग कर मेहनत करो, क्यों नहीं होगा।